So hi, my name is Ritin. I was the Institute Sports Secretary this year, and I'm contesting for the post of General Secretary of Sports Affairs. So throughout my stay at the Institute, I've been closely involved with the sports scenario. Firstly, as a sports person, and secondly, as a member of the Sports Council. Throughout my tenure and my stay at IIT Bombay, I have been observant about the fundamental issues that exist in sports. From the beginner's level to the intermediate level to the advanced level, there are some fundamental issues which are still not solved. Through my manifesto, I've tried to cater each and every aspect of the same. And we need to bring about a change in the sports scenario currently. The biggest problem which we currently face is in the aspect of the beginners. So the biggest question, which is still not solved sadly, is the how do I start a sport? And currently, there is no answer to this question proper. So through my manifesto point, which is the 0R, I want to bring about a change in this aspect. In 0R, there will be a reserve slot in which the inter-IIT coach, the professional coach, will be there at the sport venue. The beginner could come in, barge in, and ask the coach to teach him. Going from beginners to the regular players of the Institute, the players who work hard, the players who actually brought the trophy this year to our Institute, I have multiple measures to cater them. Firstly, the Ahwan camp. There will be Ahwan preparatory camp as per my schedule, in which currently the problem exists in the Institute team is that there is no continuity in the even semester for practicing. Ahwan camp will be a measure to cater to the same. Secondly, a player radar. Player radar will cater to the regular players who are not part of the inter-IIT camp or the team but want to play and cannot find similar level players around their vicinity. Apart from the conventional sports, I would like to bring to the notice of you all people that Sports Council also caters to the fitness and adventure junkies in the Institute. For the fitness people, I've planned to start a paper class initiative in which you can go to any class in which you want depending on your regime and your requirements. And for the adventure people, well, there's plenty in store, including the Mount Everest Base Camp Expedition. Last 30 seconds. So, another important aspect of my vision is to bring a change, a new era of sports. IIT Bombay app is one such thing which will renovate the current existing infrastructure of sports the way we see it. Change is how we move forward, and I have plans to bring the change. Thank you. Now we'll move on to the second section of today's soapbox, which is the manifesto debate. We'll be starting off with questions from the panel. Just to reiterate, the questions will be from the manifesto and discussion will follow immediately. There's a upper cap of 5 minutes on each question and its discussion. So I hand it over to the panel. ठीक है तो फर्स्ट क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ तो ये इनिशिएटिव के अंदर जो तेरा पेपर क्लास स्कीम है एक बार थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे उसके बाद सो जैसे आप लोगों को पता होगा करंट इंफ्रास्ट्रक्चर जो फिटनेस का है कैंप्स एंड ऑल जो बूट कैंप्स होते हैं गेट सेट फिट के अंदर देयर बेस्ड ऑन मंथली सब्सक्रिप्शन बेसिस But Zumba, Pilates, Fat Burn, and Yoga, these are four such activities which are independent of the sessions. I want to bring paper class initiative in these things. So for the same, there'll be fitness check drives, firstly at the start, in which we'll make up a regime for the people. Consequently, people can actually go to these things. The infrastructure through which I want to bring this initiative is the biometric installation. So, once we install the biometric machines, if you just punch your attendance to the ID card in the biometric machine, that lock is given real time to our computer, which we need to install for the biometric machines, and subsequently you can run a script which will deduct the amount through the digital wallet through which I'm implementing the paper class initiative. ठीक है तो मतलब कुछ क्वेश्चंस हैं मेरे तो इम्प्लीमेंटेशन इसमें बहुत बड़ा इशू रहने वाला है तेरे इसके अंदर मतलब उसके लिए तेरे क्या प्लान्स हैं जैसे एक केस देता हूँ तेरे को जैसे तूने चार स्पोर्ट्स मतलब फिटनेस एक्टिविटीज़ बोली एक थी जुम्बा पिलाटेस फैट बर्न और योगा
तो ऐसा एक केस पॉसिबल है कि जैसे जुम्बा बहुत ज़्यादा फेमस है इंस्टी के अंदर, तो अगर तू 40 का बैच प्लान कर रहा है उसके अंदर और लोगों ने सब कुछ अटेंड करके देखा और देखा कि हाँ जुम्बा में मच रहा है और जुम्बा हमको अटेंड करना है, तो वो शायद 40 से 80 हो जाए और तुझे दो बैच बनाने पड़े और कंसिक्वेंटली देखो दो बार इंस्ट्रक्टर मतलब टू टाइम्स फी पे करनी पड़ेगी इंस्ट्रक्टर को साथ में। और जो एक ऐसा कैंप भी होगा लेट से पिलाटिस जो इतना फेमस नहीं है, उसमें 5-7 लोग बच जाएंगे बट उसमें भी अपने को इंस्ट्रक्टर को फीस पे करना पड़ेगा, तो ये एक बहुत बड़ा इशू आने वाला है। और एक दूसरा इशू जो मुझे लगता है वो है वेब वाला, कि ऑलरेडी तू IIT स्पोर्ट्स ऐप का बोल रहा है, प्लेयर रडार का बोल रहा है, रियल टाइम अपडेशन का बोल रहा है आवान के अंदर, प्लस ये अपने आप में एक बहुत बड़ा काम होने वाला है जो तू इसमें तूने एक्सप्लेन किया कि तू कैसे डिडक्ट करने वाला है थ्रू योर स्पोर्ट्स डिजिटल वॉलेट, तो तेरे क्या ऐसे अलग प्लान रहने वाले हैं कि जिनसे ये पूरा एग्जीक्यूट हो जाए, मतलब एग्जीक्यूशन बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इस केस के अंदर। श्योर, तो रिगार्डिंग जो जुम्बा में ज़्यादा लोग आएंगे वो सब का उस क्वेश्चन के रिलेटेड जो मैंने बायोमेट्रिक सेल से बात करी थी, तो वी कैन एक्चुअली सेट हम लोग किसको एक्सेस दे रहे हैं पर बायोमेट्रिक मशीन एंड वी कैन चेंज इट रियल टाइम, सो वंस इट रीचेज द कैप वी कैन स्टॉप, तो इस वे में हम लोग एक एक्टिविटी पे लिमिट कर सकते हैं। सेकेंड चीज जो आपका था वेब का जो चीज़ है, करेंटली वी हैव अ वेब नॉमिनी बट आई अग्री दैट वन पर्सन इज नॉट एनफ फॉर ऑल दीज थिंग्स, बट आई प्लान टू ब्रिंग टू वेब कन्वीनर्स दिस ईयर। एंड वन मोर थिंग, सो देयर इज दिस थिंग, जो ITSP होता है हमारा, ITSP इज अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म टू पिच इन सॉफ्टवेयर रिलेटेड प्रोजेक्ट्स, हार्डवेयर रिलेटेड प्रोजेक्ट्स इफ यू पिच आर नॉट डिप्लॉयबल सो दे आर नॉट फीजिबल एज वेल, बट सॉफ्टवेयर रिलेटेड प्रोजेक्ट्स आर वी कैन पुट इन फीचर वाइज प्रोजेक्ट्स, तो उससे भी हम लोग काफ़ी हेल्प ले सकते हैं। एंड थर्ड पॉइंट जो पेमेंट का है कि मे बी किसी में कम लोग आए या रजिस्ट्रेशन कम आए, तो उसका मैंने जो एनालिसिस किया था, सो करेंटली जो चार इवेंट्स मैंने आपको मेंशन करे एक्टिविटीज़, उसमें करेंटली अराउंड 150 लोग आते हैं कंबाइनिंग ऑल ऑफ देम। इफ आई बी ऑन द सेफर साइड से एटलीस्ट 100 लोग आए अभी कम होके, एंड करेंटली वील बी टेकिंग अराउंड 800 पर पर्सन, सो आई हैव दिस प्रोविजन कि उन लोग को हाफ नंबर ऑफ क्लासेस मिनिमम अटेंड करने पड़ेंगे, तो पे पर क्लास में जो कटेगा इनिशियली यू हैव टू पे अ मंथली सब्सक्रिप्शन, उसके बाद उसमें से कटेगा पेपर क्लास विच विल बी सब्सिक्वेंटली डिडक्टेड। तो अगर आप क्लासेस कम भी अटेंड करते हो तो एक मिनिमम क्राइटेरिया है कि हाफ नंबर ऑफ क्लासेस अराउंड 300 रुपीज़ या 400 रुपीज़ आप लोग को देना ही पड़ेगा, मतलब अगर उससे कम अटेंड करें तो 400 डिडक्ट हो रहा है, तो इससे केटर हो रहे हैं सारे जितने भी इंस्ट्रक्टर्स के सैलरीज थे सारे पे हो जाएंगे, एंड इवन इफ नो वन टर्न्स आउट 2.5 मंथ्स अप्रॉक्सीमेटली हम लोग उनको पे कर सकते हैं इंस्ट्रक्टर्स को। लास्ट क्वेश्चन, और मतलब एक तो एक वर्क फोर्स का भी प्रॉब्लम आएगा क्योंकि ऐसा जब अपने पास कोई बंदा नहीं है जो वहाँ पर बैठेगा और जो तुझे रिक्वायरमेंट होगी वहाँ पे, क्योंकि जहाँ पर तू बायोमेट्रिक लगा रहा है अगर मुझे वैसे ही देखने के लिए जाना है, लेट्स से कोई प्रोफेसर आ रहा है उसने तो नहीं रजिस्टर कर रखा है बट देखना है उसको, तो उसके लिए क्या है प्लान से दे? हाँ, तो इससे रिलेटेड एक प्रपोजल है अभी जो ऑलमोस्ट पास हो चुका है, जिसमें दे विल बी स्टाफ मेंबर्स एट ईच प्लेस एट ईच वेन्यू ऑफ द न्यू जिमखाना, तो वहाँ पे एट द डिस्क्रिशन ऑफ द पर्सन सिटिंग देयर वी कैन अलाउ द पर्सन टू गो टू सी द पर्टिकुलर एक्टिविटी। तो ये अप्रूव हो चुका है अभी। ओके, सो वी मूव ऑन टू द सेकंड क्वेश्चन। सो तूने बाई मंथली फिटनेस चेक्स का बोला है, सो एक्सप्लेन करना। सो हाँ, बाई मंथली फिटनेस चेक्स का फंडा ये है, या तो बाय में जो बाय